नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल सिद्धार्थ। आज मैं आपको एमआई के एसी के बारे में बताऊंगा जो कि अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एमआई का जो एसी है वो लगभग इंडिया में अगर वो लॉन्च होता है तो लगभग 21,500 रुपये से लेके 30,733 रुपये तक इसका दाम होगा। जो सबसे लोएस्ट वाला है 21,500 का वो काफ़ी सिंपल सा रहेगा, एक नॉर्मल एसी होगा। फिर उसके बाद जो 28,683 रुपये का जो एसी है, जो लगभग 28,000 रुपये का, 28,500 रुपये का, तो उसमें आपको इंटरनेट का कनेक्शन, मतलब इंटरनेट से आप उसे कंट्रोल कर सकते हो। कहीं से भी दुनिया में कहीं भी बैठे बैठे आप उस एसी को कंट्रोल कर सकते हो। फिर उसके बाद जो 30,000 का जो एसी आता है, लगभग 3,500 का जो एसी आता है, तो उसमें आप मतलब पेरिस्टिल फैन जैसे होता है, वो पेरिस्टिल एसी रहेगा, मतलब कि आप उसे कहीं भी लेके जा सकते हो। मतलब एक टेबल फैन जैसे होता है, पेरिस्टिल फैन जैसे होता है, उस तरीके से आप उसे कहीं पे भी आप लेके जा सकते हो, टेबल फैन की तरह। एक ये मतलब एक ये लंबा सा जैसे रॉड फैन जिसे कहते हैं, तो उस टाइप का रहता है ये। आप उसे कहीं भी लेके जाओ, किसी भी रूम में आप लेकर के चले जाओ उस एसी को। तो बहुत ही बढ़िया एसी है एमआई का, लेकिन ये इंडिया में कब तक लॉन्च होगा इसकी अभी तक कोई भी जानकारी नहीं है। और ये चीन में लगभग 2 साल पहले ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है और इस पे अभी तो काफ़ी डिस्काउंट भी मिल रहे हैं चीन में। तो देखते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया तो आप लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।